हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल लर्न टेक्सटाइल। आज हम देखने वाले हैं क्रीम के बारे में। और ये चैप्टर में आज ये सारी चीज़ें हम कवर करने वाले हैं। क्योंकि पहला पॉइंट ये हो जाएगा क्रीम क्या है और इसका इम्पोर्टेंस क्या है। दूसरा पॉइंट हम क्रीम को कैसे कैलकुलेट करेंगे। तीसरा है ऐसे कौन से फैक्टर है जो कि क्रीम को अफेक्ट करता है। चौथा पॉइंट हो जाएगा अपना इन्फ्लुएंस ऑफ फैब्रिक प्रॉपर्टीज ड्यू टू क्रीम, मतलब क्रीम के कारण अपना जो कपड़े का जो प्रॉपर्टीज है वो कैसे अफेक्ट होता है उसके बारे में देखेंगे। चलिए देखते हैं वन बाय वन। ड्यू टू इंटरलेसमेंट ऑफ warp on web threads during weaving, certain amount of waviness is imparted to warp on web threads. This waviness is called crimp. तो क्रिम्प है क्या? Weaving is a technology of production of fabric in which interlacing of threads. वीविंग टेक्नोलॉजी में जो है कम से कम दो सेट का धागा यूज होता है। एक सेट का धागा जो है लेंथ वाइज जाता है उसको हम वार्प बोलते हैं, और दूसरा विड्थ वाइज अक्रॉस द विड्थ रहता है उसको हम वेट बोलते हैं। तो ये जो दो सेट धागा रहता है उसका इंटरलेसमेंट से ही कपड़ा बनता है। ठीक है, जब इंटरलेसमेंट होता है तो उसमें जो दोनों धागा है उसमें थोड़ा सा जो है वाविनेस इम्पार्ट होता है, जो वाविनेस को जिस वाविनेस को हम लोग क्रीम बोलते हैं। ठीक है, ये देख लीजिए, ये सपोज एक कपड़ा है, ये लेंथ वाइज है, जो लेंथ वाइज गए है वो है वार्प, और ये है जो विड्थ वाइज गए वो है वेब। वार्प को हम ऐसे बोल सकते हैं कि द सेट ऑफ yarn which pass through the length of the fabric। ठीक है, जो लेंथ थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द फैब्रिक रहता है वो है वार्प है, और जो अक्रॉस द विड्थ रहता है, ये मान लीजिए विड्थ है, अक्रॉस द विड्थ जो रहता है उसको हम वेब बोलते हैं। ठीक है, जो वार्प रहता है वो सेलवेज के साथ पैरेलल रहता है, और जो वेब रहता है वो सेलवेज के साथ परपेंडिकुलर रहता है, मतलब। ठीक है, तो देख लीजिए, ये सारे कंसीडर कीजिए, ये जो है वार्प थ्रेड है और ये है हमने वेब थ्रेड है, और हमने ये कंसीडर किया ये है प्लेन डिजाइन का वीव है या स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पे जो धागा है वेट जब इंसर्शन होता है तो ये above and down द वार्प थ्रेड जो है ये पास होता है। ठीक है, मतलब अल्टरनेट थ्रेड का जो है एक का ऊपर जाएगा एक का नीचे जाएगा। तो इसमें क्या होता है, ये धागा जो है ये थोड़ा वेब जैसे जा रहा है। ठीक है, तो इसको जो हम क्रीम बोलते हैं। और ये क्रीम के लिए क्या होता है, धागा का जो हमने मान लो 10 मीटर धागा लिए, लेकिन वो कपड़ा बनने के बाद वो कपड़ा जो है लेंथ में शॉर्टेज रहता है, या अगर वेब में लिया है तो वो भी शॉर्टेज रहता है। ठीक है, और इसलिए जो है क्रीम के ऊपर जो वीविंग डिपार्टमेंट में काम करते हैं, स्पेशली वीविंग पीपीसी में हो गया, उनको जो है क्रीम के ऊपर आइडिया होना बहुत जरूरी है। कि अगर कोई कपड़े में क्रीम का कितना परसेंट क्रीम नॉर्मली जनरेशन होता है या क्रीम के बारे में उनको पता नहीं होगा, तो फिर उस हिसाब से उनने जो है धागा अलर्ट नहीं कर पाएंगे। फिर ये रीजन भी हो सकता है कि उसके लिए बीम का शॉर्टफॉल बन जाएगा, या धागा वेब का धागा कम पड़ जाएगा, फिर लूम स्टॉपेज हो सकता है। ठीक है, तो इसलिए क्रीम का जानना बहुत जरूरी है। कैलकुलेट क्रीम परसेंटेज। ठीक है, तो क्रीम परसेंटेज निकालने के लिए हमें ये फॉर्मूला यूज करते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा है क्रीम परसेंटेज L माइनस P बाई P इंटू 100, वेयर L मैंने अजम्पशन लिया है L क्या है और P क्या है। हमने L इज इक्वल टू लेंथ ऑफ yarn इन स्ट्रेट फॉर्म, मतलब हम कोई कपड़ा अगर कपड़ा बनाया है तो कपड़े से वो धागा निकाल के उसको क्रीम रिमूव करने के बाद, मतलब स्ट्रेट करने के बाद उसका लेंथ कितना है वो हमने L कंसीडर किया है। P है कि लेंथ ऑफ yarn इन फैब्रिक या क्रीम फॉर्म में, जब yarn कपड़े में रहता है वो क्रीम फॉर्म में रहता है, इसलिए मैंने लिखा है लेंथ ऑफ yarn इन क्रीम फॉर्म या इन फैब्रिक। ठीक है, तो ये फॉर्मूला कुछ ऐसे है, लेंथ ऑफ yarn इन स्ट्रेट फॉर्म माइनस लेंथ ऑफ yarn इन क्रीम फॉर्म या फैब्रिक डिवाइडेड बाय लेंथ ऑफ yarn इन फैब्रिक इनटू 100। ठीक है, सपोज ये कंसीडर कीजिए हमने 10 सेंटीमीटर का
फैब्रिक लिया है, दोनों साइड आप कंसीडर करते, हम यहाँ पे कंसीडर करते हैं वार का मान लीजिए 10 सेंटीमीटर का हम फैब्रिक लिए है। तो यहाँ पे P हो जाएगा 10 सेंटीमीटर है, जो कि लेंथ ऑफ यानी फैब्रिक, ठीक है। और उसी उसका जो धागा है वो धागा निकाल के उसको स्ट्रेच करने के बाद, स्ट्रेच करते मतलब उसका जो क्रीम रिमूव करने के बाद उसका लेंथ मेजर करते हैं। सपोज जो लेंथ हो जाता है 11 सेंटीमीटर, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्रीम परसेंटेज कितना होगा, तो आज का फॉर्मूला ये हमने लिखा हुआ है। एज पर फॉर्मूला मतलब लेंथ ऑफ यानी स्ट्रेट फॉर्म माइनस लेंथ ऑफ यानी क्रीम फॉर्म, मतलब लेंथ ऑफ यानी फैब्रिक। तो यहाँ पे हमारा कुछ ऐसा हो जाएगा 11 माइनस 10 बाई 10 इंटू 100 इज इक्वल टू 10%, ठीक है। ये अगला देखते हैं कि फैक्टर्स ऑफ ए क्रीम परसेंटेज ऑफ यार्न इन क्लॉथ से जो है बहुत सारे फैक्टर है जो क्रीम को अफेक्ट करता है, ठीक है। हम कोशिश करेंगे ज्यादातर कवर करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट आता है थ्रेड डेंसिटी। थ्रेड डेंसिटी बोले तो अपना ये हो जाता है कि एंड्स पर इंच एंड पिक्स पर इंच। तो सपोज ये हम देख लीजिए कि एंड्स पर इंच, अगर हम कोई भी कपड़े में एंड्स पर इंच बढ़ा देते हैं, अगर एंड्स पर इंच ज्यादा रहेगा तो उसमें ये हो जाएगी वेब क्रीम बढ़ जाएगा, ठीक है। और पिक्स पर इंच ये भी सिमिलर केस है, अगर पिक्स पर इंच हम बढ़ा दें तो वार क्रीम बढ़ जाएगा। हम ये एग्जांपल ये देख सकते हैं ईपीआई का। मान लीजिए हमने यहाँ पे एंड्स का जो डेंसिटी है हमने बढ़ा दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ इंटरलेसमेंट विल बी फ्रीक्वेंट। ये इंटरलेसमेंट जितना ज्यादा फ्रीक्वेंट होगा तो वेब में जो है वेब का जो है वाबिनेस उतना ज्यादा ही बनेगा, ठीक है। तो वेब का क्रीम परसेंट बढ़ जाएगा, ठीक है। और वाइस वर्सा है, पर पिक्स पर इंच से अगर हम पिक्स पर इंच बढ़ा देते हैं तो वार का क्रीम बढ़ जाएगा। दूसरा पॉइंट देख लीजिए काउंट ऑफ वार पर वेट। अगर हम वार का काउंट कोर्सर यूज कर रहे हैं तो उसमें क्या होता है, जो जब वेब थ्रेड पास होता है तो वार्प के ओवर एंड डाउन जाने में जो है जो अगर हम कोर्सर वार्प थ्रेड यूज करते हैं तो उसमें क्या होता है, जब वेब थ्रेड वार्प के अबव एंड डाउन पास होता है तो उसको ये मान लीजिए ये वार्प, ये मान लीजिए कोर्सर है, ठीक है। और यहाँ पे हमने वेब थ्रेड जो पास करती है, जैसे इंटरलेसमेंट होता है, ये जो है पाथ उसको ज्यादा पाथ देके पास करना पड़ता है, ठीक है। तो इसलिए ये हो जाता है कि उसमें जो वेब का क्रीप है वो भी बढ़ जाता है। अभी नंबर 3 है यार्न ट्विस्ट। पर हायर ट्विस्ट इन वार्प देन वेब। अगर हम जो वार्प का धागा यूज किए उसमें ज्यादा ट्विस्ट है हमने यूज किए तो उसमें obviously higher will be the warp frame and lower will be the web frame, ठीक है। एक्सटेंसिबिलिटी, अगर वार्प का एक्सटेंसिबिलिटी ज्यादा है देन वेब का क्रीम परसेंटेज कम होगा। अगला पॉइंट है कि टेंशन ड्यूरिंग वीविंग। जब कपड़े का बुनाई होता है, वीविंग होता है, उसमें अगर हम यार्न का टेंशन वार का टेंशन अगर ज्यादा दे रहे हैं मतलब, तो उसमें होता है हम वार पे धागा जो है ज्यादा खींच के रखते हैं तो वो बेंड नहीं हो पाते हैं, मतलब वो ज्यादा कर्व नहीं बनते। तो उस केस में क्या होता है, हाई वेब क्रीम बन जाता है, मतलब जो वेब का धागा रहता है उसमें ज्यादा क्रीम भी जनरेट हो जाता है, ठीक है। देन अगला पॉइंट है वीव स्ट्रक्चर ना। जो स्ट्रक्चर है वो बहुत सारे स्ट्रक्चर है, जैसे हो गया प्लेन वीव, ट्विलेस, सटीन, डबी में कोई डिफरेंट क्वालिटी हो गया, हनीकॉम्ब है, ठीक है। ये डिफरेंट स्ट्रक्चर है, लेकिन क्रीम को जो अफेक्ट करता है ये है कि अगर उसमें नंबर ऑफ इंटरलेसमेंट ज्यादा होगा देन उसमें हायर विल बी द क्रीम जो ज्यादा रहेगा। और
जो प्लेन में भी उसमें सबसे ज्यादा इंटरलेसमेंट रहता है, आपको सबको पता ही होगा, तो उसमें ऑब्वियसली ज्यादा ही क्रीम परसेंट होगा सबसे ज्यादा, ठीक है। देन अगला पॉइंट है कैलेंडरिंग फिनिश। अगर हम कपड़े को कैलेंडरिंग फिनिश करते या 2 बार 3 बार पास करते तो उसमें क्या होता है, क्रीम जो यार्न में रहता है वो डाउन हो जाता है, मतलब जो वेब स्ट्रक्चर रहता है वो फ्लैट हो जाता है, तो उसमें क्रीम रिमूव हो जाता है, डाउन हो जाता है, रिमूव तो नहीं होता है बोल नहीं सकते, क्रीम जो है डाउन हो जाता है, ठीक है। इन्फ्लुएंस ऑफ क्रीम ऑन फैब्रिक प्रॉपर्टीज, कपड़े का प्रॉपर्टीज में कैसे अफेक्ट करता है वो देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट थिकनेस है। अगर कोई कपड़े में क्रीम बढ़ेगा तो उसमें ऑब्वियसली थिकनेस भी बढ़ेगा, ठीक है। देन अब्रेशन रेजिस्टेंस, अगर कपड़े में क्रीम ज्यादा है तो उसमें जो अब्रेशन रेजिस्टेंस है वो ज्यादा रहता है। नंबर 3 श्रिंकेज है। अगर कोई कपड़े में क्रीम ज्यादा है तो इसका मतलब इसमें श्रिंकेज ऑब्वियसली डाउन है, ठीक है, लोअर साइड है। अगर श्रिंकेज जो रहता है वो श्रिंकेज क्यों होता है, मेनली फैब्रिक श्रिंक ड्यू टू स्वेलिंग ऑफ यार्न, और स्वेलिंग होने पे क्या होता है कि उसमें यार्न जो है ज्यादा लंबा पास देके पास होता है और उसमें क्रीम जो है इंक्रीज होता है और श्रिंकेज कम हो जाता है। हैंडल अगर क्रीम ज्यादा रहता है तो फैब्रिक का जो है सॉफ्ट टू टच रहता है, मतलब स्टिफनेस कम रहता है। अगला देखते हैं कि क्या जो फैब्रिक प्रॉपर्टीज है उसमें कैसे इफेक्ट रहता है क्रीम का। तो नंबर 5 है टेस्ट बिहेवियर ड्यूरिंग टेंसाइल टेस्ट। जो कोई भी कपड़ा रहता है उसको जो टेंसाइल टेस्टर में टेस्ट करते हैं, तो क्या होता है कि एक डायरेक्शन में हम लोड अप्लाई करते तो उसमें ये होता है कि हमने मान लो वार डायरेक्शन में हमने लोड अप्लाई किया है तो वो एक पहले वार डायरेक्शन से क्रीम रिमूव होता है और वही क्रीम जो है वेब डायरेक्शन में ऐड हो जाता है। मतलब एक कपड़े में हमेशा वार क्रीम प्लस वेब क्रीम इज इक्वल टू कांस्टेंट, मतलब वार और वेब का क्रीम हमेशा कांस्टेंट ही रहता है। हमने लोड अप्लाई किया तो वार डायरेक्शन हमने लोड अप्लाई किया तो ये वार डायरेक्शन में जो क्रीम रहता है रिमूव हो जाता है और वही क्रीम वेब डायरेक्शन में ऐड हो जाता है। तो इसलिए क्या होता है, कभी भी जो लोड इलैंगेशन जो कर्व है वो इनिशियल स्टेज में हमने जैसे जैसे लोड बढ़ाया उसमें दिखता है कि इनिशियल स्टेज में ज्यादा एक्सटेंशन दिखता है, ठीक है। तो नंबर 7 से देखिए अगला फॉल्ट इन फैब्रिक। अगर वेरिएशन इन क्रीम है, क्रीम में अगर वेरिएशन है तो उसमें कपड़े में डिफरेंट फॉल्ट आ जाता है, लाइक रिडक्शन इन स्ट्रेंथ हो गया, ब्राइट पिक्स, डायमंड बार्स एटसेट्रा, ठीक है। देन फैब्रिक डिजाइन टू अचीव satisfactory appearances and shape in finished fabric control cream is necessary। अगर हमें जो डिजाइन चाहिए उसमें हमें अपीयरेंस और शेप सेटिस्फैक्टरी चाहिए तो उसमें क्रीम जो है कंट्रोल होना चाहिए, कंट्रोल। देन ना जो मोस्ट इंपोर्टेंट है 8 नंबर है फैब्रिक कॉस्टिंग। क्रीम ज्यादा है इसका मतलब है कि हमारा जो हमें जो धागा हमने लिया वो धागा का लेंथ कम हो रहा है, ठीक है। मतलब हमें ज्यादा धागा यूज करना पड़ रहा है अगर क्रीम ज्यादा दे रही है तो जितना ज्यादा क्रीम होगा कपड़े का कॉस्ट उतना बढ़ेगा, ठीक है। दिस इज ऑल अबाउट क्रीम। धन्यवाद।